फ्रेंड मैं हूँ फायर गुरुजी और अब देख रहे हो बिनाता फ्री फायर। तो दोस्तों इसी वीडियो में हम देखेंगे जो इंडिया में फास्ट जो न्यू जो ट्रक है, ये जो ट्रक का स्किन। और भाई ये जो है बहुत ही ओपी स्किन है। और ये जो अभी चल रहा है मनी का जो इवेंट चल रहा है, इसी इवेंट के नाम से कुछ है इसी कार में। तो चले दोस्तों, ज़्यादा समय वक्त खर्च नहीं करते, फिर हम लोग जाते हैं उसी इवेंट में। तो दोस्तों चले हम पहले जाते हैं यहाँ पे इवेंट में आ गए हैं। अभी यहाँ पे देखिए मनी हाइट्स ट्रक स्किन लिखा हुआ है, तो हमको यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों ये देखिए भाई ओपी, ये तो मेरे को एक स्क्रीनशॉट लेना ही है, क्योंकि आप देख सकते हो जो ट्रक का कलर जो है भाई ब्लैक कलर के साथ रेड कलर का यहाँ पे बहुत सामने कुछ लिखा हुआ है। और तो चले हम इवेंट को देखते। तो दोस्तों देखिए मोनी हार्ट से जो है इवेंट है, ये स्टोर में कलेक्शन में जो आपका गाड़ी कलेक्शन है उसी में मिल जाएगा। ये तो देख सकते दोस्तों मोनी हार्ट स्किन। ओ भाई ये तो पूरा ओपी है, ट्रक को आप देख सकते हैं अच्छे से भाई। ये इंडिया में फर्स्ट टाइम है दोस्तों, जो इंडियन सर्वर में पहली बार इसी गाड़ी का स्किन जो आया है भाई, ये तो खतरनाक है यार। तो दोस्तों आपको अगर ये ट्रक को लेना है तो आपको खर्च करना पड़ेगा 899 डायमंड्स। तो दोस्तों जल्दी चाहिए और इसी ट्रक स्किन को लीजिए। अब स्टोर में भी आपको ये देखने को मिलेगा कलेक्शन में, और मनी हाइट्स जो इसका नाम दिया गया है। तो दोस्तों ये जो है बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये इंडिया में इसी से पहले कभी भी इसी ट्रक का जो आप स्किन देखने को नहीं मिलेगा। तो ये है जो फर्स्ट टाइम इंडिया सर्वर में दिया गया है ये जो ट्रक भाई। मैं यहाँ पे भी ट्रक को एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हो ये जो ट्रक है बहुत खतरनाक दिखाई दे रहा है। तो हम इसको एक स्क्रीनशॉट लेता हूँ भाई, ओपी है भाई। तो दोस्तों ये ट्रक जो है पहली बार इंडियन सर्वर में आया है। तो दोस्तों चलिए हम और कुछ आपको बताते हैं इवेंट के बारे में। तो आप देख सकते हो, आप अगर दोस्तों फ्री फायर में 20 सितंबर पर लॉगिन होता है तो यहाँ पे आपको 3 डायमंड रॉयल वाउचर के साथ एक गन स्किन जो एक दिन लॉगिन करने से जो आपको परमानेंट मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो गन स्किन है बहुत ही अच्छा है, आप देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आपको हाइट्स का जो प्लान है बरमूडा 11 से 17 सितंबर तक चलने वाला है। तो इसी के बारे में हम कुछ देखिए दोस्तों, इसमें आपको डायमंड्स जो लगेगा, तो इसमें बहुत अच्छा चीज़ें यहाँ पे इमोट के साथ फैन का कलर, उसके साथ ये वाला बैंडल्स भी है और बैक पैक्स है और स्केच बोर्ड भी है। तो दोस्तों आप अगर चाहते हो यही वाला इवेंट में आपको ये सब कुछ मिले तो आपको डायमंड इसके लिए लगेगा। तो फ़िलहाल मेरे पास डायमंड नहीं है तो हम इसको स्पिन नहीं करेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट करके बताइए, और चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि इसी यूट्यूब चैनल में आपको फ्री फायर के बारे में बहुत कुछ, इवेंट के बारे में वीडियो और बहुत सारे अच्छे गेम प्ले भी देखने वाले हो। और इसी में जब 100 सब्सक्राइबर हो जाएगा तो डीजे वालों का गिव अवे शुरू होने वाला है। जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। तो आज का वीडियो इतना ही, धन्यवाद।